नमस्कार दोस्तों, आप सबको हमारे पोल्ट्री फार्म में स्वागत है। आप देख सकते हैं हमारे पोल्ट्री फार्म में लगभग से 1800 बर्ड्स पड़े हैं और इनका वेट लगभग 1.5 kg करीब में हो गया है। और आप सब देख सकते हैं ये इनका अच्छे से देखभाल हो रहा है और अच्छे से चल रहे हैं। और समय समय पे भूसी की खुदाई गुड़ाई होती है, जो कि आप देख रहे हैं एक छोटा सा बच्चा है जो फारू लेकर गोड़ रहा है। और भूसी गोड़ने से बहुत ही अच्छा फ़ायदा होता है, जिससे भूसी भुरभुरी रहती है। हम चलो आपको दिखाते हैं भूसी भुरभुरी रहने पे क्या कैसे फ़ायदे होते हैं। आप सबको हम दिखाते हैं। देखिए भूसी जो है कि कितना फुरफुरी है। लगभग ये आज 28 दिन के बर्ड्स हो गए हैं। भूसी एकदम फुर्री है, सूखी भूसी हुई है। इससे कई फ़ायदे होते हैं।